नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ श्याम सुंदर। आप लोगों के साथ चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे हिचकी के बारे में, यानी जिसको बार बार हिचकी आता है उसको डॉक्टर ने कौन सा मेडिसिन देते हैं और कैसे कैसे खाने के लिए बोलता है। तो दोस्तों हिचकी के लिए तो बाज़ार में बहुत सारा मेडिसिन आता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग कुछ मेडिसिन का नाम जानते हैं। तो दोस्तों हिचकी के लिए डॉक्टर ने जो मेडिसिन देते हैं दोस्तों, उसका नाम है टैबलेट नेप्टोइन 100 mg। तो दोस्तों टैबलेट नेप्टोइन 100 mg दिन में एक टैबलेट 2 बार लेने के लिए बोलता है, 5 से 10 दिन तक। और दोस्तों इसके बाद जो मेडिसिन आता है उसके नाम है टैबलेट लियोफेन। तो दोस्तों टैबलेट लियोफेन 10 mg का एक टैबलेट दिन में 2 बार खाना खाने का पहले लेने के लिए बोलते हैं। तो दोस्तों इसके बाद में जो हिचकी के लिए मेडिसिन आता है उसका नाम है टैबलेट फेनार्गोन। तो दोस्तों टैबलेट फेनार्गोन 25 mg का दिन में एक टैबलेट दिन में 2 बार लेने के लिए बोलता है खाना खाने के बाद। यह दोस्तों टैबलेट फेनार्गोन 7 से 10 दिन तक डॉक्टर ने लेने के लिए बोलता है। तो दोस्तों ये सब मेडिसिन के नाम हम आप लोग को बताए। तो आप लोगों का जो गांव रहता है उसमें जो मेडिसिन शॉप रहता है उसमें इसमें से कोई भी मेडिसिन मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर किसी भी दिक्कत में दोस्तों बिना डॉक्टर के सलाह से कोई मेडिसिन ना ले। कभी भी अगर कोई दिक्कत होता है दोस्तों तो डॉक्टर का सलाह लेके मेडिसिन ले। तो दोस्तों मेरे वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि दूसरे किसी को भी कुछ मदद कर सकें। जय हिंद।